मेरा नाम है अभिज्ञान और मैं आ गया हूँ लौट के आप लोगों के लिए एक नई अनबॉक्सिंग लेकर। आज मैं अनबॉक्सिंग करूँगा रोलैंड के BK3 कैशियो की। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग इसका कवर खोल लेते हैं। इसके ऊपर सबसे पहले हम लोग को ये बहुत अच्छे से पैक किया हुआ दिख रहा है और है तो बहुत अच्छा। चलिए पहले ये खोल लेते हैं, थर्मोकोल निकाल लेते हैं। एक सेकेंड, ये मेरे ख्याल से इसका मैनुअल होगा या फिर ये इसका नोट्स रखने वाला पैड है। तो चलिए हम लोग खोल के देखते हैं। तो चलिए मैं इसको बॉक्स के बाहर निकाल लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कि कैसा दिखता है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इसे बाहर निकाल लिया है। आप देख ही सकते हैं कि कीबोर्ड देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। इसके साथ हमें एक पावर सप्लाई यूनिट मिलती है और इंस्ट्रक्शन मैनुअल मिलते हैं और साथ ही ये बोर्ड मिल जाता है। इसके ऊपर आप यहाँ पे नोट्स माउंट कर सकते हैं अपने। जैसे आप देख सकते हैं इसका कीज़ मुझे बहुत स्मूथ लग रही है और इसमें कई सारे और ऑप्शंस भी हैं, जैसे वॉल्यूम बैलेंस और फिर कई तरह रिदम भी है और ऑडियो रिकॉर्डिंग का भी इसमें फीचर दिया गया है। तो चलिए इसको ऑन करने के बाद मैं आप लोगों को फिर मिलता हूँ। मैं आप लोगों को इसका फिर से एक फिजिकल ओवरव्यू दे देता हूँ। इसके पीछे आप लोग को मिलते हैं कई सारे पोर्ट, जिसमें आपका पावर सप्लाई पोर्ट और कई सारे दूसरे पोर्ट्स भी दिए हुए हैं। जैसे देख सकते हैं आप लोग, होल स्विच, इन आउट, मिडी पोर्ट और उसके बाद पावर स्विच वगैरह वगैरह। तो चलिए मैं इसको ऑन कर लेता हूँ, फिर आप लोग को दोबारा मिलता हूँ। अब दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैंने इसका पावर सप्लाई लगा दिया है, इसमें फिट कर दिया है और इसको ऑन कर लेते हैं हम लोग। एक सेकेंड, देखिए ये ऑन हो चुका है। इसमें सबसे पहले आता है BK3 ब्लेंडिंग और SS ब्रोकन डांस। इसमें प्रीसेट सेटिंग आती है। मैं इसको थोड़ा देख के आप लोग को फिर समझाता हूँ। देखते हैं बजा के कुछ बजता है। चलिए बज तो नहीं रहा है, लेकिन इसके बाद मैं अभी आप लोग को दिखाता हूँ इसका पूरा सेटअप करके। मैंने सोचा कि इससे पहले इसका सेटअप किया जाए, आप लोग को थोड़ा कंटेंट्स दिखा देते हैं। जैसा आप देख सकते हैं ये थोड़ा इसके साथ मैनुअल्स मिले हुए हैं। हम लोग इसका पैकेट निकाल लेते हैं, पैकेट की कोई ज़रूरत नहीं है हम लोग को। और आप देख सकते हैं इसमें कई सारे फीचर्स के पहले कंटेंट्स दिया हुआ है, लिस्ट दी हुई है और इसको मैं थोड़ा पढ़ के आप लोग को फिर समझाता हूँ। ये तो बहुत मोटा मैनुअल दिख रहा है वाह। और फिर शॉर्टकट लिस्ट दी हुई है, लेकिन एक बार मुझे भी पढ़ना पड़ेगा इसको। तो आप लोग देख लीजिए, ऐसा मोटा मोटा बुक मिलता है इसके साथ। कोई ऐसे अच्छा है कीबोर्ड तो दिखने में। जैसा आप देख सकते हैं अभी भी ये सेटअप अभी करूँगा तो आप लोग को थोड़ा अच्छा फिजिकल ओवरव्यू दूंगा इसके बाद।